दोस्तों ये पावर लाइट में लगने वाली सप्लाई है 180 वाट 36 वोल्ट की। इसमें एक प्रॉब्लम आता है वोल्टेज फ्लक्चुएशन में 25-30 वोल्ट से लेकर के 50-60 वोल्ट तक जाता है। तो यहाँ पे एक डायोड लगा रहता है JD01, इसके वजह से ये प्रॉब्लम आता है। ये कॉमन प्रॉब्लम है, ये ऑटो कपलर के पास लगा हुआ है बिल्कुल। तो इसको आप चेंज करें। SMD में आता है, आप नॉर्मल में भी यहाँ डायोड लगा सकते हैं, 10 से 12 वोल्ट का डायोड लगा सकते हैं। प्रीसेट से सप्लाई चेक करके एडजस्ट कर लें तो आपका एडजस्टमेंट हो जाता है। और दोस्तों और एक सूचना है, बहुत लोग पूछ रहे हैं सीखने के लिए, तो अब जो ये साल का बैच है वो अगस्त महीने में रहेगा, जुलाई में हम आपको इन्फॉर्म करेंगे। आप जुलाई में संपर्क कर सकते हैं मेरे नंबर पे। मेरे हर एक वीडियोज़ में डिस्क्रिप्शन में नंबर रहता है या स्क्रीन पे भी रहता है, तो आप संपर्क कर सकते हैं जुलाई में और अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। धन्यवाद।